भाई रात के बज रहे हैं 9:45 और जावेद भाई लगे हुए काम करने में। यहाँ पर बड़ा पेचीदा सा फॉल्ट है छोटा सा, कॉम्प्लिकेटेड है, कहता है ना फुल टू कंसंट्रेशन के साथ। फॉल्ट निकाल के ही मानेंगे। काम होता है यहाँ पर लेट नाइट तक भी होता है, जब तक पूरा ना हो जाए ना गाड़ी का काम, लगे रहते हैं। दोनों तरफ से काम हो रहा है, कहते हैं तसल्ली बख्श। और नारपुर गांव आओ, कार मार्केट, तो जावेद भाई के पास ज़रूर आना। उनसे बेस्ट काम मुझे नहीं लगता कहीं और मिलता है। कर रहे हैं चालू। चॉकलेट होगी बराबर में भाई, चॉकलेट क्या पूरा पोस्ट दे के मानोगे। ये ओवीडी से फॉल्ट टेस्ट चेक हो रहा है, कंफर्म कर रहे हैं कि फॉल्ट कहाँ आ रहा है, क्या आ रहा है। स्कैनिंग हो रही है, स्कैनिंग कर रहे हैं प्रॉपर तरीके से, कहता है ना प्रोफेशनल वर्क। पूरी दिल्ली में नहीं मिलेगा इस तरह का प्रोफेशनल वर्क, जो यहाँ मिलेगा। तो एक ही बार करंट आएगा, चॉकलेट माइनस का लगाना। बीजम नए वाला है, नया है ब्रांड न्यू, वो वाला लगाइयो गाड़ी वाला। दिवाली मना रहा वो ना क्या? अच्छा गणपति विसर्जन एक ही उड़ा हुआ था, एक फ्यूज उड़ा हुआ था इसमें। देख लो कितना इन डेप्थ काम हो रहा है, पूरा प्रॉपर तरीके से, कहते हैं ना पक्के वाला काम। भाई अपने जावेद भाई की शॉप है जहाँ पर काम होता है। देख लो लेट नाइट तक भी 10 पीस हो चुके हैं अभी और काम चल रहा है। बताओ, काम करने में भी लगे हुए हैं। जब तक काम हो नहीं जाता तब तक यहाँ काम चलता है। बहुत बढ़िया बात है। अगर आपकी गाड़ी में भी कोई प्रॉब्लम है, कुछ भी है, आप यहाँ पर लाके दिखा सकते हो। नाहरपुर में ये जगह है जावेद भाई की।